सो हे गाइस वेलकम टू माय चैनल जीत ओडिया टेच। तो जेनटा कि भाई मैंने आज की नुआ इंटरेस्टिंग वीडियो जेनटा कि आपनकर जेन मोबाइल रे गवर्नमेंट रो जेन इमरजेंसी अलर्टमेंट होची आपण माने अधा भाई माने भाबुतबे एटा कि गुटे हैक कर देला कि काଣା हे गला मोर फोन के बोली भाबुतबे एटा सेटा नहीं से क्या बोले ये जेन मेसेजटा होची रे गवर्नमेंट थ्रू होचे आपनकर मोबाइल टेस्ट करा होची। तो जेनटा कि ई जेन होची ई मेसेजटा आपण मानकर मोबाइल के टेस्ट करा होची जेनटा कि आपण माने कर मोबाइल रे गवर्नमेंट जब किसी गोटे यदि के जगह धर पाणीपागर किसी प्रोब्लेम अच्छे कि बन्या बात्या देवार अच्छे कि भूकंप जो देवार अच्छे गवर्नमेंट आपन को जेन अलर्टमेंट देवा गवर्नमेंट जेन अलर्टमेंट इमरजेंसी अलर्टमेंट देवा आपन को मोबाइल के आसूचे कि नहीं आसपार बोलिक से टेस्टिंग लगे ही गवर्नमेंट ई स्कीमटा लॉन्च कर स्कीम रे आपण मनकटा चेकअप होचे आपनकर मोबाइल बा आपनकर मोबाइल मन को ई मेसेज जाउचे कि नहीं बोलिक आपण माने से टेस्ट करा होचे जेहेतु जाउचे आपण माने से आसला पर आपण माने ओके न क्लिक कर देबे ओके न जेंदा क्लिक करबे आपनकटा क्लियर हो जिबा। तो जेंटा कि भाई माने इनो होची देखि पारते प्रत्येक व्यक्तिर मोबाइल के आवा दिस इज सिस्टम सिंपल टेस्टिंग मैसेज सेंट थ्रू कॉल ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम बाय द डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम कम्युनिकेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्लीज इग्नोर दिस मैसेज एंड नो एक्शन टू रिक्वायर इट। तो जेनटा कि भाई मैंने इतनी मैसेज जिन आसूची आपन को गवर्नमेंट अलर्ट करा अलर्टमेंट लगी आपन को जस्ट सिंपल साधा गोटे मैसेज सेंड करा होची आपन को अलर्ट करवार लगी बा आपन माने ई मैसेज आला आपन माने एक्टिव रहबे केनता यदि मैसेज होची गवर्नमेंट से गवर्नमेंट यदि लिखा हिची ताहले आपन माने एक्टिव रहबे। तो खाली तो गवर्नमेंट रहले भी नहीं हुए कहीं हैकिंग माने हैक कर देबे तो सेतर लगी आपन माने से प्रॉपर्ली आपन माने टोटल देखबे तार बाबद रे पढ़बे तापर पुलिस स्टेशन जाकर आपण मैंने यदि पचराबे जदि से सद है ताहले आपण को से बाबद रे आपण को जे करी पुलिस ने कंप्लेन देवार छे कि जेकोसी से माने जे सॉल्यूशन बताबे से हिसाब आपण को चलबार छे। तो जेनटा कि भाई मैंने आपण को बेसी घबराबार नहीं एंता अलर्टमेंट इडा जेहेतु गवर्नमेंट समक्री मोबाइल के ई मेसेजटा समक्री मोबाइल के आवा आ सबे समक्री मोबाइल टेस्ट आवा। तो बेसी किसी घबराबार नहीं न जेनटा कि इडा खास करी 12 नु 1 बजे भितरे आरु 6 दिन आरो स्कीमटा चलुची। तो कितने चलबा चलू तो हे मैंने रहुचे जोहार फ्री और नेक्स्ट वीडियो देखा फ्रेंड्स मैंने सेते बेल जाए बाय बाय टेक केयर फ्रेंड्स।